हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके भी मोबाइल में आपने ब्लूटूथ से किसी भी डिवाइस को कनेक्ट कर लिया है, लेकिन जब आप अपने मोबाइल में किसी भी म्यूजिक को या किसी वीडियो को प्ले कर रहे हैं तो आपके ब्लूटूथ के डिवाइस में साउंड है जो नहीं आ रहा है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कीजिएगा। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मैं आपको यहाँ पर 2-3 स्टेप बताने वाला हूँ, जिसके बाद आपका ये प्रॉब्लम है जो 100% सॉल्व हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने अभी अपने मोबाइल में किसी एक डिवाइस कनेक्ट करके रखा है, लेकिन यहाँ पर मेरे मोबाइल में ब्लूटूथ डिवाइस के कनेक्ट होने के बाद भी साउंड है जो नहीं आ रहा है। तो इसे ठीक करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में एक बार ब्लूटूथ को बंद कर देना है और इसके बाद आपको फिर से अपने मोबाइल में ब्लूटूथ को ऑन करना है और जिस भी डिवाइस को आप पेयर कर रहे थे, कनेक्ट कर रहे थे, आपको फिर से उस डिवाइस को यहाँ पर कनेक्ट कर लेना है। तो इसके बाद आपका ये प्रॉब्लम है जो सॉल्व हो जाएगा। अगर अभी भी आपके मोबाइल में ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको यहाँ पर जो कनेक्टेड डिवाइस है इस पर क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको इसे डिस्कनेक्ट है जो कर देना है। और डिस्कनेक्ट हो जाने के बाद आपको इसे फिर से क्लिक करना है यहाँ पर और आपको यहाँ पर अनपेयर पे क्लिक कर देना है। तो अनपेयर पे क्लिक करने के बाद वो डिवाइस है जो आपका हट जाएगा। इसके बाद आपको सर्च फॉर डिवाइस पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको फिर से इस डिवाइस को कनेक्ट यहाँ पर कर लेना होगा। तो इसके बाद आपका ये प्रॉब्लम है जो सॉल्व हो चुका होगा। अगर अभी भी आपके मोबाइल में प्रॉब्लम आ रहा है कि ब्लूटूथ डिवाइस में साउंड नहीं आ रहा है, तो आपको उस ब्लूटूथ डिवाइस को यहाँ पर कनेक्ट करना है और कनेक्ट करने के बाद आपको राइट साइड में एरो है, इस पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पर चेक कर लेना है कि यहाँ पर आपका कॉल ऑडियो, मीडिया ऑडियो है जो सारे यहाँ पर इनेबल है कि नहीं। आपका अगर यहाँ पर कोई भी बंद होगा जिसके कारण से आप अगर ब्लूटूथ डिवाइस को कनेक्ट करके बात कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर आवाज नहीं आ रही होगी। तो आपको ये सारे जो चेक कर लेने हैं, सारी चीज को इनेबल यहाँ पे रखना है और इसके बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। तो इसके बाद 100% आपका ये प्रॉब्लम है जो सॉल्व हो चुका होगा। अगर अभी भी आपका ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करना है, रीस्टार्ट है जो कर लेना होगा। अभी भी आपका ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है और बैक आने के बाद आपको अपने मोबाइल के सेटिंग को ओपन कर लेना होगा और सेटिंग के ओपन होने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है और शो सिस्टम मैनेजमेंट है, आपको इस पे क्लिक कर देना है और सिस्टम मैनेजमेंट में आने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है और जहाँ पर बैकअप एंड रीसेट है इस पे क्लिक कर देना है। और बैकअप एंड रीसेट में आने के बाद आपको यहाँ पर रीसेट नेटवर्क सेटिंग है, इस पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप उस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका रीसेट, तो यहाँ पर आपको वाईफाई का, ब्लूटूथ का, मोबाइल डाटा का, नेटवर्क सेटिंग का रीसेट करने का ऑप्शन है जो आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर नीचे रीसेट सेटिंग है, इस पे क्लिक करना है और इसके बाद आपके जो भी मोबाइल का लॉक स्क्रीन का पासवर्ड है आपको यहाँ पर डालना होगा और यहाँ पर आपको रीसेट है जो एक बार कर लेना है। तो एक बार आपका मोबाइल है जो यहाँ पर रीस्टार्ट होगा। मैं आपको बता देता हूँ कि आप इसे रीसेट करते हैं तो आपके मोबाइल का कोई भी डाटा है जो डिलीट नहीं होगा। तो आप इसे रीसेट करते हैं तो इसके बाद 100% आपका ये प्रॉब्लम है जो सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपने मोबाइल में ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट होने के बाद भी जो साउंड नहीं आ रहा था, इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।